हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, देख सकते हैं मेरे पास आ चुका है एक बड़ा पार्सल। इस पार्सल के अंदर क्या है, सब कुछ आप लोगों को इस वीडियो पे देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखना। मैं जब तक ये पार्सल अनबॉक्सिंग करता हूँ तब तक आप लोग वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं ये पार्सल मेकर बाजार से मंगवाया हूँ। मेकर बाजार से आप लोग बहुत ही चिप प्राइस पे आप लोग इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट खरीद सकते हैं। वो वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू फ्रेंड्स।